और जो बनने वाला है हाई प्रोटीन चीला, बेसन उड़द की दाल का चीला, जो हाई प्रोटीन होने वाला, फैट लॉस के लिए काम आने वाला, फैट लॉस उसमें करनी है उनके लिए एक मील प्रॉपर मील होगी कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन की मिल होगी। तो चलिए देखते कैसे बनाते हैं। इस तरह का इसको बैटर बना के उसके साथ में टोफू लेंगे, टोफू लिया हुआ है ओके, ऑयल यूज करना है और इसको नॉन स्टिक थोड़ा सा ब्रश में ऑयल डालना है, सिर्फ 10 मिनट ऑयल डालना है, अब बनाना है तो 10 मिनट बनाना है। तो यहाँ हमारा चीला रेडी है, इसको सर्व कर रहे हैं। हमने इमली भी रखी है, चिली के साथ इसको सर्व कर रहे हैं। आप स्किप भी कर सकते हैं इमली चटनी को। हेल्थी हाई प्रोटीन चीला। Have a look.